ओके आपने अभी जो देखा है बेसिकली ये मतलब जिस तरह से आप कीपैड पर क्लिक करते हैं कोई भी बटन कीपैड पर डायल करते हैं तो मतलब वो अंक बोलने लगता है, बेसिकली कोई भी वो डिजिट बोलने लगता है। इस प्रॉब्लम को किस तरह से फिक्स करना वो जानेंगे इस पर्टिकुलर वीडियोज में, से किस तरह से टर्न ऑफ करना वो सारी प्रोसेस मैं जाने वाला हूँ। देन इसके लिए वीडियो को आप लास्ट तक देख सकते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपली चले आना पड़ेगा मोबाइल को लेना है, उसके बाद आपको एक्स्ट्रा नाम के मतलब फोल्डर होगा उसमें चले आना, टूल की तरह वो दिखेगा। बेसिकली उसमें जाने के बाद आपको एक सिंपली इसे ओपन करना एक्स्ट्रा नाम के फीचर्स में, उसके बाद किंग टॉलर मतलब टॉकर पर क्लिक करना, इसे ऑन रहता है, बेसिकली ये ऑन रहता है। इसको आपको सिंपली जाकर इसे ऑफ करना, उसके बाद देख सकते हैं ये आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं देगा।